seats which they join, but then there is a party where there is no general seats, which has not contested the elections. So subsection 6 will apply, yes, in terms of joining to both sets of parties, but when it comes to the timeline to submit list, would only apply to the former and not to the latter. So this is my second proposition. Before you move on, just one question. इसलिए मैं वायरीज चैलेंज नहीं कर रहा हूँ, ये अप्लाई नहीं करता. The actual formula as to how the seats get allocated is given in rule 94, right? जी 94. The actual formula. जी. Given in rule 94. जी. One question: does the parent act have a provision which says that the reserved seats shall be allocated by the election commission in terms as prescribed or something like that? Because I was looking at section 104, it doesn't say so in so many words. नहीं, 104 में तो नहीं है, मैं rule making power देख लूँ. नहीं, rule making power तो है. जी. मेरा सवाल सिर्फ ये है कि क्या election act itself में ये लिखा हुआ है कि जी जो भी formula इस्तेमाल होगा, जो कि 94 में crystallize हो रहा है, that will be as prescribed or words to that effect. नहीं. 104 में नहीं. So could it be argued on that basis that this rule 94, which is just a rule, जी, and appears to have popped up out of essentially nowhere, because the parent act doesn't seem to confer any such power, is in terms of its its strength and validity on even a lesser footing, that this is something that the election commission has done of its own bat. There can be different formulas for making the allocation, but the power as such is not conferred by the parent. Yes, I would even go to the jee, lekin check kar lijiyega, mujhe nazar nahi. Nahi, mujhe bhi na, mere khayal mein bhi nahi. Faisal, ek cheez yahan further zara dekh lijiyega. Ek hai ki jo political party koi seat win nahi karti, jee, but goes in the election, files the nomination papers. आपकी पार्टी ने कोई एक सिंगल नॉमिनेशन पेपर फाइल किया? नहीं. छोड़ दी पाकिस्तान, नेशनल और प्रोविंशियल. यही सवाल है कि क्या रिजर्व सीट्स के लिए आइदर ऑफ द टू कंडीशन जरूरी है, कॉन्टेस्ट और प्रोपोजिशन वोट? सिक्योर्ड प्रोपोजिशन नहीं, मैं आता हूँ, सिक्योर पे भी आऊंगा. जो है सिक्योर्ड पे घूम रहा है, सिक्योर्ड. सो मिस्टर फैसल, दिस वर्ड सर, दिस विल हॉन्ट मी आज रात को. सिक्योर आपने जिस तरह कहा है ना, मिस्टर फैसल. जी. Perhaps the word secured need not haunt you. अच्छा, thank you. I'm very happy, sir. Because there are two ways of securing them. One is through election. The other is through joining. Yes. So there are two ways of securing. The word secure does not mean that you need to win the elections. You could secure them if somebody were to join you also. You still secured those. एक स्लीपिंग पिल मेरी बच गई. लेट मी है बाकी नहीं. हाउ मेनी मोर प्रोपोजिशंस? प्रोविजो के साथ मिला के पढ़ेंगे तो सर, दो प्रोपोजिशंस और फिर मैं नहीं वो फिर आप मैं प्रश्न खत्म कर लूं. जी मैं खत्म. इस प्रोपोजिशन में एक और भी डाल दें जो मेरे ध्यान में आ रहा है. सपोज सर, ये बारवा सवाल. अब सवाल नहीं, प्रोपोजिशन. अच्छा, ये जब माय लॉर्ड जिस मंसूर शाह साहब ने कहा था कि सपोज 100-200 लोग आजाद आते हैं, वो किसी पार्टी में शामिल नहीं होते, कुछ दिनों के बाद वो अपनी पार्टी बना लेते हैं, सवाल मुश्किल. क्या वो हकदार होंगे? वो एक मुश्किल सवाल है. वो शायद वो बना नहीं सकते, बिकॉज वो पॉलिटिकल पार्टीज पहले नोटिफाई हो गए हैं विद सिंबल्स. वो पार्टी वही होगी जो पहले नोटिफाई हुई थी. मेरे ख्याल में तो ऐसी सिचुएशन में उन इंडिपेंडेंस की लॉटरी निकल आई. Faisal sahab, I mean, on a lighter note, I was visiting the Canadian Supreme Court. And I sat in the court one of Canadian Supreme Court. तो उनका टाइमर लगा हुआ था लॉयर का, एक घंटा. मैंने उसमें देखा कि सवाल भी पूछे गए लेकिन एक घंटे में सब कुछ हो गया. तो मैं सोच रहा था उधर बैठे कनाडा में कि कैसे होता है कि फुल कोर्ट में वकील साहब एक घंटे में आर्ग्यूमेंट्स भी कर लेते हैं और सवाल भी सारे हो जाते हैं. सर, मैं आपको इस बात का जवाब अगर आप टाइम अगर सर मैं आपको बताऊं,
टाइम फिक्स कर दें वकीलों के लिए, दे विल फिनिश. नो नो, बट आई वाज वेरी इंप्रेस्ड बाय द फैक्ट कि जजेस सवाल पूछ रहे थे, लेकिन एक घंटे का जब वो टाइमर खत्म हुआ, जो सब जगह लगा हुआ था, ऑडियंस भी देख रही थी उस घंटे को, सब कुछ खत्म हो गया. सर मैं आपको बता रहा हूँ, अगर वकीलों को मालूम हो वन आवर में खत्म करना है वो खत्म कर. दिस इज समथिंग व्हिच आई माइट नॉट हैव लर्नड फ्रॉम द कैनेडियन, बट आई हैव लर्नड फ्रॉम माय वाइफ. इसके लिए जजेस वो टाइम फिक्स कर देती है, मैं उसके ऊपर नहीं जाता. सर सर, इसके लिए जजेस को मेरे ख्याल में कुछ अरसे के लिए ट्रेनिंग के लिए भिजवाना चाहिए. सर मैं प्रोपोजिशन लिखो. नेक्स्ट, वेदर एनी पार्टी कुड बी एलोकेटेड रिजर्व सीट्स. व्हेन यू से पार्टी यू मीन पॉलिटिकल पार्टी? जी पॉलिटिकल पार्टी. जरा आहिस्ता लिखाई गया, आई एम स्टार्टेड अप्रिशिएटिंग माय स्टेनो सो मच टुडे. अच्छा, जरा आहिस्ता लिखाई. वेदर एनी पॉलिटिकल पार्टी कुड बी एलोकेटेड रिजर्व सीट्स which are disproportionate to their representation based on the total number of general seats secured by them. Now this was the negative part which देखिए मैं ये तो फॉर्मूला तो ये तो मैं ये दिस इज अ कॉन्ट्रडिक्शन ऑफ द एंटायर सिस्टम ऑफ प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन. अच्छा अब लास्ट. अच्छा इधर जरा सर एक चीज जहन में आई है तो आप उसको जवाब ना दीजिए, सोच के जवाब दीजिएगा. एक पॉलिटिकल पार्टी कंटेस्ट करती है, लेट्स मफरूजे पे चलते हैं जी, 100 सीटें, ठीक है, हर 100 सीट में वो एक वोट से हारती है जी, सिर्फ एक वोट से जी, ठीक है. तो जमहूरियत का तो तकाजा है कि उसको मतलब दूसरे से कम वोट मिले, अगर हम जमहूरियत में जा रहे हैं, अगर उस तरह से जा रहे हैं. अदरवाइज उसको एक एक सीट का भी हकदार नहीं बनी, क्योंकि हर जगह वो 99/100 की 100 सीटें एक वोट से हारी हैं जनरल इलेक्शन में, तो उसकी उसने कुछ सीट नहीं जीती अभी पार्लियामान में, सही है. तो वो किसी खवातीन की सीटों और नॉन मुस्लिम की सीटों के हकदार नहीं बने. तो ये एक हाइब्रिड सिस्टम है जो हमें देखना होगा जैसे लिखा गया है. ठीक, जरा आप गौर कीजिए, बिकॉज ऐसी चीज़ें हम फैसला जब करेंगे तो हो सकता है ऐसी दलाइल हों. कोई पार्टी हो कह जी मेरे पास उपजी, सपोज ये भी हो सकता है, इससे भी आगे मैं बढ़ता हूँ, कि जो पार्टी जिसको सबसे ज़्यादा मुल्क में इलेक्शन में सीट वोट मिले वो माइनॉरिटी में चली जाए, ये भी हो सकता है, क्योंकि वो ऐसे कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं जहाँ उनको बहुत इलेक्शन वोट मिले और कुछ में वो थोड़े से वोट से बलूचिस्तान वगैरह में ज़रा वोट्स कम होते हैं, उनका नंबर आगे आ गया. तो ये हम जब जमहूरियत की बात करते हैं तो फिर ये पूरी जमहूरियत देखना चाहिए, पूरा आइन को साथ रख के. ये अभी आप इस पे कमेंट ना कीजिए. रेस्ट श्योर आई विल स्टे टू दी, आई विल बी फेथफुल टू द टेक्स्ट ऑफ द लॉ. आई विल नॉट डू बट आस्क योर लॉर्डशिप सी द ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्ट ऑफ व्हाट द पार्लियामेंटेरियंस वांटेड टू डू. इसीलिए मैं एम्फसाइज करूंगा. तीसरी बात ये है जी, पाकिस्तान की तारीख में नॉन पार्टी इलेक्शंस भी हुए हैं और आपको पता है कि कौन कराते हैं जी, और सियासी पार्टीज इसके हमेशा खिलाफ रही हैं जी, सही है, यहाँ तक तो बात सही है ना. तो ये मजबूर किया जा रहा है कि पॉलिटिकल पार्टीज में आओ, इंडिविजुअली आपकी कोई हैसियत नहीं है, आप ख़त्म हो. तो जब एक पार्टी अब और ये फिर ये जो शुमारे शाये किए जाते हैं ना लिस्ट ऑफ कैंडिडेट्स के, अगर मैं मफरूजा कह रहा हूँ आप पे नहीं कह रहा हूँ, कि कोई पॉलिटिकल पार्टी ले दे एक लिस्ट ऑफ कैंडिडेट्स, वो इलेक्शन जो इलेक्टोरेट है वो उसको वोट ही ना दें, अच्छा इसको तो हम नहीं देंगे वोट बिल्कुल, वो पूरा अपना सिस्टम ही बदल लें. अगर ये सब चीज़ें बाद में आएंगी तो वो पब्लिकेशन का मतलब क्या हुआ, जो पहले उनको देना चाहिए थी लिस्ट, जिस जो वो फिर उसी उनसे गुजरते, उनकी छानबीन होती, अपीलें होती, नॉमिनेशन सही है गलत है, विड्रॉ करते ना करते, तो ये फिर आप कह रहे हैं वो सारे जो सेक्शंस हैं उनको हम कैसे देखेंगे? ये सब अप्लाई करेगा, बट आई विल कम टू ठीक ठीक बट अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. अब चौथा प्रोपोजिशन मैंने तीसरा मैंने लिखवा दिया चौथा. नाउ दिस इज द डिफिकल्ट क्वेश्चन विच इज योर लॉर्डशिप्स वुड रिकॉग्नाइज, वेदर देर इज ए कॉन्स्टिट्यूशनल एब्सेंस और साइलेंस. आर यू गिविंग अस ओनली टू ऑप्शंस? इन ए केस in which there are left over reserved seats
which cannot in be in which there are leftover reserve seats. मैं नकल करवा लूँगा. Type करके देखो या मैं आपसे नकल करूँगा या. अच्छा सर सर. Which there are whether there is constitutional absence of silence in a case in which there are leftover reserve seats which cannot be allocated to any party either because of disentitlement or disproportionality. Now what happens then? इसका मतलब मुझे नहीं समझ आया. This question. जी? समझ में नहीं पा रहा हूँ. कैसे हो सकता है? जी? कैसे हो सकता है? Cannot be allocated to any party. अब सवाल यही है. This is one of the questions which हम note कर लेते हैं. जी. This is a question which is answered by the ECP कि हम vacuum नहीं छोड़ सकते. आपने क्या कहा? Disentitlement or disproportionality. फिर अगर आप ये बात करेंगे तो वो अगर हम आर्टिकल 51 का जो शुरू है देखें फिर वो दूसरा एक सवाल आ जाएगा जो पेशावर हाई कोर्ट ने फॉर्मुलेट किया था. भाई एक एक तरीका तो ये हो सकता है कि उसको खाली छोड़ दो, ना आपको मिले ना इनको मिले. क्या वो हम कर सकते हैं? आर्टिकल 51 कहता है कि नहीं, उन्होंने नंबर दे दिया है जी. तो मतलब ये फिर माय लॉर्ड का शायद मकसद ये तो ये हो ही नहीं सकता है ना. या तो हम उस आर्टिकल को नजरअंदाज करें. मैं इसका एक जवाब दूंगा बट मैंने सवाल फ्रेम कर दिया. दिस इज समथिंग विच योर लॉर्डशिप बट माय लॉर्ड ने कहा था कि ये इसलिए मैं कह रहा था सर एंड में वो मैं फॉर्म किसी और को देने से तो खाली छोड़ना ही बेहतर. कल आप प्लीज इनका अगर आप जी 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 नेक्स्ट टाइप करके दे दें. यू रियली टेस्टिंग आवर पेशेंस. नो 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 सर, आई वुड नेवर लाइक स्पेशली. यू वांट टू ब्रेक नाउ यू वांट टू कंटिन्यू? अब आपकी क्या सर? क्योंकि मुझे डॉक्यूमेंट्स भी फाइल करने हैं तो करना चाहिए जी. आपकी मर्जी है. सम अदर डेट विच इज कन्वीनियंट. नहीं टुमारो फैसल सिद्दीकी साहब जी, एक मेरा सवाल है. हमने इतनी बहस तो करी लेकिन हमने पॉलिटिकल पार्टी की डेफिनेशन नहीं पढ़ी. अगर हम जरा पॉलिटिकल पार्टी की डेफिनेशन अगर पढ़ लेना तो उसके अंदर साफ साफ लिखा हुआ है means an association of citizens or a combination of group of such associations formed with a view to propagating or influencing political opinion and यहाँ से शुरू होता है मामला and participating in elections for any elective public office or for membership of a legislative body including an assembly the senate or local government. एक ऐसी पार्टी जिसने के अपना पार्टिसिपेट ही नहीं किया हो इलेक्शन के अंदर वो पॉलिटिकल पार्टी की डेफिनेशन में कैसे आ सकती है? और जब वो पॉलिटिकल पार्टी की डेफिनेशन में ही नहीं आ सकती है तो ये जो बहस है इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स के ज्वाइन करने की उस पॉलिटिकल पार्टी के वो तो सेकेंडरी हो जाता है. लिहाजा अगर हम थोड़ी देर के लिए ये सपोज कर लें कि SIC वॉज नॉट ए पॉलिटिकल पार्टी बिकॉज इट हैज नॉट पार्टी नाइदर participated in the election nor has won any seat. तो लिहाजा ये जो बहस है ये तो बिल्कुल ही secondary हो गई कि जनाब जब वो political party ही नहीं है लिहाजा जो independent candidates हैं वो इसको join ही नहीं कर सकते क्योंकि join करेंगे वो लोग independent candidate किसी political party को. जब एक चीज political party ही नहीं है लिहाजा ये independent अगर join भी करेंगे तो उसकी कोई अहमियत हैसियत कानून में नहीं है मेरे हिसाब से. टॉकिंग फॉर माई सेल्फ लिहाजा आप इस एस्पेक्ट को भी काइंडली इलेबोरेट कीजिएगा और हमको समझाइएगा कि व्हेन SIC इज नॉट ए पॉलिटिकल पार्टी देन देयर कैन नॉट बी एनी क्वेश्चन ऑफ द इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स ज्वाइनिंग दैट पॉलिटिकल पार्टी बीइंग द SIC. थैंक यू फैसल साहब. जस्ट आई हैव नोटेड दिस क्वेश्चन सर. फैसल साहब जस्ट बिफोर यू लीविंग आई थॉट ये क्या जरूरी होगा कि आर्टिकल 51 को इंटरप्रेट करने के लिए द फाउंडेशनल प्रिंसिपल वुड बी द राइट टू वोट. सो वोट की प्रोटेक्शन इज द फंडामेंटल गाइडिंग लाइन और गाइडलाइन टू इंटरप्रेट 51. तो वोटर जो हमारे सामने भी नहीं खड़ा हुआ उसका इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करना ना, बाकी तो सब इररिलेवेंट सर. आई दैट इज व्हाई आई वुड सजेस्ट एंड दिस इज माय लास्ट कमेंट ऑफ द डे सर. सर नन ऑफ दीज प्रोविजंस रिलेटिंग टू इलेक्शंस
or democracy in the constitution should be interpreted except within the context of Article 17. That is the foundation on which all interpretation of these provisions should follow. Ye Faisal sahab, ye earlier maine bhi yehi pucha tha jo my lord Syed Mansoor Ali Shah ne pucha. Ji. ये सारा एडिफिस जो है कॉन्स्टिट्यूशन का, ये उस वोटर के राइट पे बेस्ड है जी। अब जितनी बहस हो रही है वो पॉलिटिकल पार्टीज के कॉन्टेक्स्ट में हो जी। बिल फर्ज जी आपसे गलती हो गई जी, आप नहीं थे पॉलिटिकल पार्टी जी, ठीक है ना, इनसे गलती हो गई, पीटीआई ने खुद एज अ पॉलिटिकल पार्टी कंटेस्ट किया, लेकिन क्या इलेक्शन कमीशन उस वोटर के राइट को सिक्योर करना उसका कॉन्स्टिट्यूशनल राइट नहीं है? क्या ये कोर्ट, द एपेक्स कोर्ट या इलेक्शन कमीशन ये अलाउ कर सकती है कि उसका राइट वायलेट हो और वो डिसइनफ्रेंचाइज्ड हो? सो इस पे भी फिर, और वही जो 218 जो है, जो बार बार माय लॉर्ड जैसे मुनीब ने भी कहा कि बार बार ईसीपी यूज करता है, तो 218 का और क्या मतलब हो सकता है अगर वोटर का राइट बिल्कुल नहीं प्रोटेक्ट करेंगे? किसका? आर्टिकल 17 सर, दैट इज द शाइनिंग राइट फॉर एवरी इंटरेस्ट। आर्टिकल 17 के तहत क्या तस्हीन नहीं हो सकती कि हक अकदार को वापस दे दो, कैंडिडेट वापस पीटीआई को दे दो, वो क्लेम करे सीट्स? सर हजारों ख्वाहिशें ऐसी, ये उनकी सीट थी ना, लेकिन लोगों ने, आई एम फर्म बिलीवर दैट द पीपल वोटेड फॉर पीटीआई नॉट फॉर फॉर यू सर। बिल्कुल साहब, आप हमारे कंटेंशंस भिजवा जी जी, मैं आज ही जी जी सर, हमारे साथ तो ये हुआ, सॉरी कुछ और क्या? नहीं नहीं, मैं तो ये कह रहा था हमारे साथ तो ये हुआ कि वो उसी तरह है कि ईसीपी ने पहले हमारा बल्ला ले लिया और फिर हमसे कहा आओ बैटिंग करें। सर अब हम बैटिंग किस तरह करें सर, बल्ला ही नहीं है। तो आपके बैट्समैन से बल्ला नहीं लिया? एक बात सर, बगैर बगैर बल्ले के हम शोएब अख्तर को फेस करने आते हैं। सॉरी 66 आप पढ़ेंगे, सेक्शन 66 पढ़ेंगे, सदीकी साहब आप लोग तो कहते हैं कि बगैर बल्ले के हमारे बल्ले बल्ले हो। सदीकी साहब जरा पढ़ेंगे आप 66 में पढ़ेंगे, उसमें ये है कि जो कैंडिडेट पढ़े सर एक दफा 66 सेक्शन मोमिन अगर है तो बेतेख भी लड़ता है। कैंडिडेट्स टू फाइल सर्टिफिकेट ऑफ पार्टी एफिलिएशन, ए कंटेस्टिंग कैंडिडेट बिफोर सीकिंग अलॉटमेंट, बिफोर सीकिंग अलॉटमेंट ऑफ ए प्रिस्क्राइब्ड सिंबल शैल फाइल अ डिक्लेरेशन बिफोर द रिटर्निंग ऑफिसर अबाउट हिज अफिलिएशन विद अ पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी इफ एनी, अलॉन्ग विद सर्टिफिकेट फ्रॉम द पॉलिटिकल पार्टी शोइंग दैट ही इज दैट कैंडिडेट पार्टीज कैंडिडेट फ्रॉम द। सर ये सलमान साहब की आप दीदी है, आप जरूर सुनिए। वो जो आपने कहा बगैर बैठ के, तो प्रिस्क्राइब जितने निशान थे उनमें से वो कैंडिडेट कोई भी सिलेक्ट कर सकते थे। एग्जैक्टली सलमान साहब के साथ नहीं, अगर ये देखिए एक चीज आप ऐसे ना समझें, कल को आपका पार्टी हेड इनके लेजिस्लेशन में गवर्नमेंट को सपोर्ट करने लगे जी, आप सोच रहे हैं ना जी, आप एक्चुअली एक दूसरे के अब मुखालिफ हैं जी, आप अपने आप को ये कानूनी तौर पे आपका इंटरेस्ट इनसे कन्फ्लिक्ट करता है जी, आपके पार्टी छोड़ के कौन जा सकता है, उसके कॉन्सिक्वेंसेस आप करेंगे या ये करेंगे? तो ज़रा ये भी ज़रा गौर में रखें। और एक बात जो हम बिल्कुल भूल गए हैं, मैं हमेशा समझता हूँ कि सियासी कॉन्स्टिट्यूशन मसले पार्लियामेंट में डिस्कशंस होना चाहिए, वहाँ तो बिल्कुल नहीं होते, हर चीज़ के लिए सुप्रीम कोर्ट, मतलब ये क्यों नहीं होता है भाई, उसमें वही तशरी थोड़ी होती है। आई एग्री सर। आप बोलेंगे यार से जो कोई जाता है, कोई खुश जाता है, कोई नाराज जाता है। फैसल साहब शुड नेवर हैव कम टू द कोर्ट, इट शुड हैव बीन रिजॉल्वड पॉलिटिकली। फैसल साहब चलें कल पे रखते हैं 11:30 बजे। फैसल साहब जी जी, अभी जिक्र हुआ था अर्लियर कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन नाम क्यों रखा? जी जी, हर दौर में कोई ना कोई पॉलिटिकल पार्टी जेरे अताब ही रहती है, उनसे भी पीपल्स पार्टी और तलवार ले लिया गया, यही पीएमएलएन के साथ भी हुआ है। इस सूरत हाल में हाउ यू सी वन मस्ट एंड द कोर्ट मस्ट इंटरप्रेट द लॉ, क्योंकि ये जो एक बज़ाहिर चीज़ें होती हैं और सब कुछ पता भी होता है, हाउ
should the constitutional fundamental rights be interpreted? Yes. And the party is not important, the leaders are not important, it is the right of the voter which has to be secured. That's the paramount. Civil appeal numbers 333 and 334 have been filed by the Sunni Ittehad Council and its head. ये पार्टी हेड भी जरा मुझे जरा एक्सप्लेन कर दीजिएगा कि कहाँ इसकी तशरी है, अभी ना बताइएगा, बता दीजिएगा बाद में. एंड लर्निड मिस्टर फैसल सिद्दीकी कमेंस्ड हिज आर्ग्यूमेंट्स. पार्ट हर्ड अर्जेंट टू कल की तारीख डाल दें 11:30 बजे. मंसूर अली शाह साहब की एक और बेंच है, वो बेंच कैंसिल हो जाएगी. शाह साहब ने कह दिया वो कोई और टेक्निकल टैक्स मैटर, दैट्स नॉट सो इम्पॉर्टेंट, तो वो एक किसी और दिन पे हो जाएगी. सो यही केस होगा, शाह साहब की बेंच नहीं चलेगी, वो एक और 5 मेंबर बेंच थी ऑन टैक्स मैटर. सो एनी काउंसिल इज देयर देन माय लॉर्ड विल फिक्स अनदर डेट. हां जो भी है फिर. But I have some submissions that supplement the formulations made by Mr. Faisal Siddiqui. Should I make them now or? No, we are rising. But I'm just submitting. आप ऐसे कल टाइप करके तो ले. आप इनको टाइप खत्म तो करने देना. ठीक है. आप भी जरा मैं. लेकिन there are some for supplementary submissions which partly अभी he's not concluded. सिर्फ जो National Assembly हुआ ये था कि are they the elect those who got elected? Yes, they were notified, sir. But then there should have been 77 or 22. Sir, this was in relation to KPK, and because they were represented by the People's Party. Sorry, they were represented by their but party. But are all of them before us? That's no, not, not all of them are before you. Why not? They were not parties below, sir. No, but now if this your appeal is allowed, won't they be adversely affected? Sir, I think they should be issued notice. या आपने पहले रिक्वेस्ट क्यों नहीं की थी ना आपने उनको पार्टी बनाया? सर मैं पार्टी इसलिए नहीं बना सकता था बिकॉज दे वर नॉट पार्टीज बिलो बट दे आर रिप्रेजेंटेड बाय देयर पॉलिटिकल पार्टीज. दे वुड नॉट बी रिप्रेजेंटेड बिलो बिकॉज यू आर द पिटिशनर. नो नो बट दे वर रिप्रेजेंटेड बाय द पॉलिटिकल पार्टीज. ये जो कैंडिडेट्स हैं इनको तो जो या फिर किसी को भी ना बनाया आप. जी जी बिल्कुल, ये भी हो सकता है. आपका असूली मौके होना चाहिए. सर देखिए, एज दे आर नॉट ए नेसेसरी पार्टी बिकॉज दे आर रिप्रेजेंटेड बाय देयर पॉलिटिकल पार्टीज. नहीं, जब वो नोटिफाई हो जाते हैं तो फिर जाहिर है सफिशियंट पार्टी जरूर है. सफिशियंट पार्टी जो कल वो फाइल कर देंगे जी, मैं बगैर सुने फैसला कर ये, ये मैं इससे डिसएग्री नहीं करूंगा. मैं इससे डिसएग्री नहीं करूंगा. नहीं, वैसे प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन में तो पार्टी रिप्रेजेंट करती है. जी, कैंडिडेट तो इनको तो लिस्ट देनी होती है, अगर उसको हटाना हो तो वो हटा के. आई वुड एग्री विद द लर्नर्ड. आई जस्ट क्वेश्चनड यू. सर मेरे ख्याल में सम एंड यू हैव नॉट रेड अदर. मेरे ख्याल में एज अ मैटर ऑफ अबंडेंट कॉशन उनको नोटिस जरूर जाना चाहिए. But we won't know the names, etc. No, we have the names. Oh, you have to provide the particulars and all that. No, it's in the CMA. Everything is provided. They can we'll be served. We'll have to move an application with all the particulars so we can issue. I can do that. They can also be served through the election commission. Yes. Because the election commission notified pass on the details. So, एक यहाँ बता दीजिए कि ये सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने as a party participated in the election? नहीं. बचपन हो रहे हैं. They did not. 55. You are a political party? Yes. Can you show us your registration? Sir, ये ECP ने recognize किया हुआ है, order में भी रखी. इस पे कोई dispute नहीं. इसमें एक सवाल मजीद ऐड करते हैं. Participated my lord, as a party? No, we did not. My lord Khan साहब के सवाल में एक और भी आती है. क्या पार्टी कंटेस्ट करती है या पार्टी कैंडिडेट खड़ी करती है? नंबर वन, पार्टी कैंडिडेट खड़ी करती है 66 के तहत. और अगर वो तो कैंडिडेट खड़ी करती तो इसका मतलब है कि वो पार्टी कंटेस्ट करी. तो क्या पीटीआई ने कंटेस्ट किया था, कैंडिडेट खड़े किए थे? सर दिस इज ए क्वेश्चन. साहब मैं आपको आपकी मदद करता हूँ. मैं अपने कोलीग से रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप अपने तरीके से आर्ग्यू करें. फिर हम आपसे बाद में सवाल पूछ लें तो बेहतर होगा. मगर अगर वो आप अपने तरीके से आर्ग्यू करें ना, क्योंकि इतने वकील भी वी बीन इन योर पोजिशन बिकम्स वेरी डिफिकल्ट. सर योर लॉर्डशिप, ये सिर्फ फैक्ट्स आ गए हैं. जी, जी. कोई और फैक्ट आप बताना चाहते हैं? कुछ तारीखें दे दीजिए, 21 दिन को क्या होता है. ये मैं देना चाहूंगा. जी, एंड देन मे बी आई कैन मेक एन एप्लीकेशन, दे कैन बी सर्व थ्रू. वो अभी तो फैक्ट्स दे रहे हैं. जी, जी, जी. सर इसके लिए अगर मैं आपसे काइंडली सिर्फ ये जो मैंने एक नोटिफिकेशन कंपाइल की है, बिकॉज दिस इज अ क्वेश्चन विच हिज लॉर्डशिप जस्टिस मंसूर हैड आल्सो रेज्ड, कि वो डेट्स क्या है.
तो अगर मैं काइंडली पेज वन पे आ जाऊं, सीएमए नंबर कौन सा? ये सीएमए नहीं है सर, ये मैंने सारे नोटिफिकेशंस जी अब एक्स्ट्रा कॉपीज दी इनको? नहीं नहीं, ये सर एसीपी के सिर्फ नोटिफिकेशंस हैं। दिस इज द लॉ, दिस इज ऑल, दिस इज नथिंग, नो डॉक्यूमेंट। कॉपीज करवा लेना, वो भी मैं दे देखेंगे, मैं दे दूंगा, मैं दे दूंगा सर, मैं दे दूंगा। इफ यू आर रेफरिंग टू अ दिस इज ऑल अवेलेबल ऑन द इंटरनेट, सो इट इज देन वी जी मैं बिल्कुल दे दूंगा। दे कांट, दे डोंट हैव इंटरनेट एक्सेस हियर सर, या तो अभी शायद लाइट भी चली गई। अच्छा सर, पेज वन काइंडली। ये बिजली क्या जनरेटर पे नहीं है? पूरा जनरेटर भी क्यों नहीं आ रहा है? सफोकेशन हो जाएगा। ये एक सेकंड, मगर ये कुछ तो चल रहा है, ये टीवी वगैरह तो चल रहे हैं, लाइट्स चल रही हैं। आई थिंक ओनली एसी स्टॉप, एसी बंद हो गया।